আজ দশ নম্বর বহরমপুর লোকসভার অন্তর্গত কান্দি মহকুমায় তৃণমূল কংগ্রেসের সমস্ত প্রার্থী ক্রিকেটার ইউসুফ পাঠান জনসভা করলেন উপস্থিত ছিলেন মুর্শিদাবাদ বহরমপুর সাংগঠনিক জেলা সভাপতি অপূর্ব সরকার উপস্থিত ছিলেন কান্দি পৌরসভার পৌরপিতা জয়দেব ঘটক মুর্শিদাবাদ জেলা তৃণমূল ছাত্র পরিষদের সভাপতি নজমুল মিয়া সানসাইন রাজ্য তৃণমূল ছাত্র পরিষদের সাধারণ সম্পাদক হিসেবে কর্মকার ভরতপুরের বিধায়ক হুমায়ুন কবির সহ একাধিক তৃণমূল কর্মী সমর্থকরা এদিন কান্দি মহকুমার অন্তর্গত হেলিপক্স ময়দানে তৃণমূল প্রার্থী ইউসুফ পাঠানকে সচক্ষে দেখার জন্য উপস্থিত হয়েছিল অগণিত সাধারণ মানুষ से जी, जीज़े जीज़े से के उद्देश्य बोलते है। जी पुलिस ने जवाब है कार्य करते उद्देश्य में उनके तो तो उद्देश्य तो में और भी बोलते था था। तो अच्छा होता मैं बिल्कुल बोलूंगा मैं और बहुत कुछ बोलने की बातें हैं अभी मैं यहाँ दो महीना तक यही बोलना है मुझे लेकिन यहाँ जिस अक्षर से आया था लोग भी बैठे हुए रमजान महीना भी चल है लोगों ने रोजा भी रखा होगा क्योंकि दो मिनट की बात बहुत ज्यादा हो जाती है जब जब रोजे में जब लोग होते हैं मैं भी रोजे में हूँ तो दो मिनट की बात भी बहुत ज्यादा हो जाती है और पॉइंट पे बात कही है मैंने और मैं मानता हूँ कि पॉइंट टू पॉइंट बात हो तो बहुत अच्छी बात है सिर्फ बातें करने से कोई मकसद होता नहीं है और होता नहीं है बातें करने से उसको जो किस तरह से उसको बताना है वो इंपॉर्टेंट है दूसरी बात ये है कार्यकर्ता और जो यहाँ पर जितने भी लोग आए थे उनकी मेहनत काफी अच्छी मेहनत उन्होंने की है यहाँ पे जो ग्राउंड स्तर पे जो काम किया है उन्होंने इसी की वजह से आप स्टेज पे भी देख सकते थे जितने भी इलेक्टेड मेंबर भी थे वहाँ पर और दूसरे प्रेसिडेंट ब्लॉक प्रेसिडेंट भी थे वहाँ पर तो देखिए उनकी तारीफ हमेशा रहेगी और उनकी तारीफ देखिए लोगों ने की हुई है और मैं भी हमेशा उनका रहा हूँ जिस से उन्होंने काम किया है तो जितना बोलो उतना काम है उनके लिए है पर उड़ीसा के खिलाफ का रणजी मैच में ये खिला हुआ था और देखिए जब आपका कोई बैट्समैन क्रीज पे होता है तो जो तो साथी खिलाड़ी होते हैं उनका बहुत बड़ा रोल रहता है और यहाँ पे आपको बिल्कुल दिखता है कि ये सारे लोग साथ देने के लिए अरे गुस्सा मत करो भाई खड़ा तो ये मेरा काम है कि उनके साथ रहना उनकी जो आवाज है उनको बुलंद करना और उनके जो मसले मसाइल है उनको सुनना और जितने के बाद ये सारे किस तरह से सॉल्व करने उसके भी उसके ऊपर भी काम करेंगे साथ साथ में ये लोग जितने भी यहाँ पर काम काम कर रहे हैं और काम करते हैं तो उनका भी काफी साथ है कि हर हर बार हर चीज बताते हैं खेल के मैदान में खेल के मैदान में छह सात का रहना पड़ता है लेकिन पॉलिटिकल का जो मैदान है ये सारा दिन भी कम नहीं होता है कैसे लग रहा है वो सात घंटे का मेहनत या लगभग दिन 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 देखिए खेल के मैदान में, में भी पूरा दिन लगता है वो लोगों को दिखता नहीं है वो अलग बात है लेकिन यहाँ पॉलिटिक्स के मैदान में ज्यादा दिखता है क्योंकि यहाँ लोग और आप जो कवर करते हो वो बहुत अच्छे से करते खेल के मैदान में आप लोग थोड़े से पीछे रह जाते हो क्योंकि खेल के मैदान में भी एक जो प्लेयर खेलता है तो उसकी मेहनत सुबह से शाम की रहती है लेकिन वो ज्यादा किसी को दिखती नहीं है लेकिन देखिए हर जगह मेहनत है और हर जगह आपको मेहनत करनी पड़ती है और लोगों को किस तरह से इम्प्रेस करना है वो भी आपको करना पड़ता है आपकी मेहनत अच्छी होगी काम अच्छे होंगे तो सब कुछ अच्छा होगा एम पी चौधरी तो कैसा करते हैं रिजल्ट क्या होगा? किस बात का जवाब दू आपका उनका एक एक करके पूछो कोई पूछ रहा है तो एक करके पूछे तो मेरे को जवाब देने में अच्छा लगेगा ये पांच टर्म का जो एम पी है अधील चौधरी उसके साथ आपकी लड़ाई है रेजक क्या होगा आपके पास नहीं देखिए पाँच साल के एमपी रह चुके हैं अध्यय जी उनका सम्मान करता हूं मैं लेकिन हर चीज़ बदलाव के लिए होती है और यहां के लोग बदलाव चाहते हैं और यहां पे जो डेवलपमेंट होना चाहिए उसके ऊपर हम बात करेंगे न कि किसके साथ क्या लड़ाई है यहां पे जो डेवलपमेंट होना चाहिए था वो हुआ नहीं है और ममता दीदी ने जो मुझे यहाँ पे चुना है ममता दीदी और अभिषेक ने मुझे यहाँ चुन के भेजा है और यहाँ पर जिस तरह से मेरा वेलकम किया है यहाँ के ब्लॉक प्रेसिडेंट और जो भी एम एल है और जितने भी कार्यकर्ता है उन्होंने जिस तरह से मेरा वेलकम किया है दूसरा ये जो मेरी फैमिली है उन्होंने जिस तरह से वेलकम किया है तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है उनके कार्यों के लिए मैं यहाँ पर हूँ और दूसरी बात ये है जीतने की बात है ये आखिर में जो जनता है वो डिसाइड करेगी कि मैन ऑफ द मैच कौन है बदलाव लेना चाहो चौधरी चौधरी जी जो नहीं किया बहुत तो तो सारे बदलाव है इसमें सबसे पहला मेरा मुद्दा ये रहेगा कि यहाँ पे स्पोर्ट्स तो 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 अकेडमी नहीं है तो वो खेल के लिए एक बड़ा स्पोर्ट्स अकेडमी यहाँ यंगस्टर्स के लिए बनाओ जिसमें क्रिकेट भी हो फुटबॉल भी हो स्विमिंग हो बास्केटबॉल हो जो भी देश के लिए गोल्ड मेडल ला सके वो सारी फैसिलिटीज यहाँ पे प्रोवाइड करो दूसरी बात ये है कि यहाँ पे जो इंडस्ट्रीज है सिल्क का इंडस्ट्री है बीड़ी का इंडस्ट्री है दूसरे दूसरे बात दूसरी दूसरी बहुत सारी इंडस्ट्री है तो उसको एक अलग बड़े स्तर पर लेके जाऊँ तो ये सारे मुद्दे मेरे रहेंगे और यहाँ पे जो भी कार्य नहीं हुए उनको मैं जीतने के बाद यहाँ पर आऊँगा मीटिंग करूँगा उनके साथ बात करूँगा जो फार्मर्स हैं यहाँ के खेड़ूत है जो राइस का बहुत बड़ा काम करते हैं दूसरा ऑयल सीड यहाँ पे बनता है तो ये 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 सारी ये मुद्दों पे बात करूँगा और किस तरह से उसको सॉल्व किया जाए और आगे उनको फायदा हो इस सारे मुद्दों पर बात होगी

अभी से उन्होंने भी मुझे यहाँ यहाँ कप्तान बना के भेजा है और यहाँ पे जितने भी सीनियर्स हैं मेरे उन्होंने भी मुझे कप्तान बनाया है तो मैं बहुत ही खुश हूँ उस चीज़ से और जो मेरे सीनियर मेरा काम आसान हो जाता है क्योंकि मेरे हमारे सीनियर जो है लीडर है वो तो बहुत मेहनती है बहुत काम किए हैं और जब आपके पास इतने अच्छे सीनियर्स हो जो काम करते हैं ग्राउंड लेवल पर तो आपका काम और आसान हो जाता है कि आप अच्छे से उसको आगे बढ़ाएँ কি ভাবছেন ফ্যামিলি নিয়ে কোথায় রসনা তৃপ্তি করবেন আর চিন্তা নেই রসনা সেরা ঠিকানা হোটেল ইউটিউব যেখানে রয়েছে ফ্যামিলি রুপটপ রেস্টুরেন্ট সঙ্গে থাকছে মাল্টি মাল্টিকুইজিন রেস্টুরেন্ট পুল পার্টি সুবন্দোবস্ত রয়েছে ইউটিউতে এছাড়াও যে কোনো সামাজিক অনুষ্ঠান যেমন বিবাহ জন্মদিন এবং অন্যান্য অনুষ্ঠান করারও সুবন্দোবস্ত রয়েছে তাই আর দেরি না করে আজই চলে আসুন ইউটুতে আমাদের ঠিকানা কল্যাণী এক্সপ্রেসওয়ে কাঁচরাপাড়া কাঁপা মোড় সংলগ্ন ইউটিউব হোটেল অ্যান্ড রেস্টুরেন্ট বুকিং চলছে আজই যোগাযোগ করুন গীতা কনস্ট্রাকশন বি দশ বাই দুশো উনপঞ্চাশ বুকিং চলছে কল্যাণী দুশো একুশ সতীশ নন্দী রোড লোকে সিনেমা চাঁদমারি রোড লিচুবাগান টিকটিকি বাজার মিলনগর আগুরিপাড়া রজনীবাবু রোড নিপেন সরকার রোড আর পি স্কুল নৈহাটি ছ নম্বর গেট বিজয়নগর ভাটপাড়া রূপশ্রী হল খালি শহর রাজমহল হাউসিং এস্টেট আজই ফোন করে বিস্তারিত জানুন গীতা কনস্ট্রাকশন সিক্স টু এইট নাইন জিরো সিক্স থ্রি ফাইভ ফাইভ সেভেন নাইন এইট থ্রি ওয়ান ফোর সেভেন এইট সেভেন নাইন ফাইভ সাইকেল ভ্যান অথবা রিকশাকে মোটর চালিত যানে পরিণত করার ঠিকানা রাজ ই সাইকেল টোটো হাব সঙ্গে রয়েছে টোটো সার্ভিসিং এর ব্যবস্থা পাশাপাশি সুলভ মূল্যে পাওয়া যায় দা বটি কোদালের মতো বিভিন্ন লোহার প্রয়োজনীয় দ্রব্য ঠিকানা সিটি বাজার কাশাপাড়া যোগাযোগ এইট ওয়ান জিরো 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 সেভেন ওয়ান ফোর এইট